आपने 90s के सॉन्ग को तो प्यार दे दिया, लेकिन चलिए देखते हैं सबसे पुराने 60s के सॉन्ग किस किस को पसंद है। हेडफोन लगा लो, एंजॉय द म्यूजिक। ये क्या बात है आज की चांदनी में, ये क्या बात है आज की चांदनी में, कि हम खो गए प्यार की रागनी में। ये बाहों में बाहें, ये बहकी निगाहें, लो आने लगा जिंदगी